सो गाइस यार अब बेसिकली ना यार काफ़ी लंबा टाइम हो गया यार हमने एक बजट पीसी बिल्ड की बात नहीं की यार इस चैनल पे। तो यार बेसिकली आज की इस वीडियो में यार मैं आपको बताने वाला हूँ कि यार अंडर ₹40,000, जी हाँ 40,000 के अंदर 2022 ग्राफिक्स कार्ड के प्राइसेस एकदम नीचे जाने के बाद जो है तुम ऐसे कौन से पीसी कंपोनेंट्स या फिर तुम ऐसा कौन सा कॉन्फ़िगरेशन अपने पीसी के लिए बना सकते हो जिसमें जो है भाई तुम्हें गेमिंग का मजा आ जाए 1080p पर। मैं जो है इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ कि यार मेरा नाम है चेतन नायमा और आप सब देख रहे हैं टेक्नोलॉजी चैनल, जहाँ पर हम बात करते हैं पीसी रिलेटेड कंटेंट्स एंड गेमिंग की। अगर आपका इंटरेस्ट हो पीसी रिलेटेड कंटेंट्स एंड गेमिंग में तो यार मेरे चैनल को देखिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो गाइस आफ्टर अ शॉर्ट इंट्रो वी विल बी राइट बैक। तो यार इस वीडियो की तरफ जाने से पहले यार मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपका इंटरेस्ट है प्री बिल्ड पीसीज में, अगर आपको इतने झमेले में नहीं पड़ना है तो आप जाकर चेकआउट कर सकते हो andpcs.com, जहाँ पे जो है आपको बेस्ट प्री बिल्ड पीसीज के डील्स चीप रेट में देखने को मिल जाएंगे। और यार अब मेरा कूपन कोड जाके अप्लाई करो, डिस्काउंट लो, पीसी खरीदो और मजे करो। और जो मजे नहीं कर रहा वो वीडियो आगे देखो। तो यार बेसिकली ये जो पूरा पीसी बिल्ड है अगेन हमेशा की तरफ मैं 100 से ज़्यादा पीसी बिल्ड के वीडियोस बना चुका हूँ और यार हर वीडियो में मैं यही बोलता हूँ कि भाई पीसी बिल्ड जो है मैं आपको डिजिटली पीसी बनाने वाला हूँ, ठीक है। और अंडर ₹40,000 जो है आपको ये पीसी देखने को मिलेगा 1080p 60 फ्रेम्स लो टू मीडियम सेटिंग्स के लिए ये वाला जो है वो पीसी होने वाला है। और उसके बाद सारे लिंक्स जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो कहीं इधर उधर मत जाओ, डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक्स चेकआउट करो। बाकी अगर तुम नेहरू प्लेस लेमिंगटन रोड रहते हो तो अपने ऑफलाइन मार्केट में जाओ, ठीक है। स्वेयर गाइस अब चलिए हम हमारे डेस्कटॉप की तरफ चलते हैं जहाँ पे मैं आपको पीसी बिल्ड बता देता हूँ। ओके सो गाइस यार अभी हम हमारे जो है डेस्कटॉप पे आ चुके हैं और यार बेसिकली अभी हम चलते हैं क्रोम पे। तो यार बेसिकली हम स्टार्ट करते हैं हमारे सीपीयू से। तो बेसिकली यार हमारा जो सीपीयू है हम इस बिल्ड में लेंगे कोर i3 10105। देखो पहले 100F आता था बट उसको थोड़ा सा भी रिफ्रेश करके 1105 कर दिया गया। बेसिकली बेसिक इंटेल का सीपीयू है, 4 कोर 8 थ्रेड वाला सीपीयू है बेसिकली, और सिंगल कोर परफॉर्मेंस इस सीपीयू की काफ़ी अच्छी है, ठीक है। और बेसिकली बजट बिल्ड के हिसाब से अंडर ₹40,000 जो है आपको ये वाला प्रोसेसर जो है मोस्ट वैल्यू फॉर मनी डील ऑफर करता है। और यार इस पे जो आप पूरी अच्छी खासी परफॉर्मेंस जो है ले सकते हैं। अब बेसिकली यार और स्पेसिफिकेशन जो है तुम यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो वीडियो पॉज करके, बाकी जो है तुम जाके डिस्क्रिप्शन में जाके चेकआउट कर सकते हो, लिंक मिल जाएगा। उसके बाद मैं मदरबोर्ड की तरफ चलूँ यार, मदरबोर्ड हमने वही बेसिक सा H510 सीरीज़ का MSI का H510 Pro E मदरबोर्ड लिया है, जो कि बेसिकली तुम्हें काइंड ऑफ मार्केट में 5,000 का देखने को मिल जाएगा, एमडी के 280 का देखने को मिल रहा है 580, बट तुम्हें मार्केट में जो है ये वाला मदरबोर्ड जो है तुम्हें 5,000 रुपये का देखने को मिल जाएगा। तो बेसिकली यार ये वाले मदरबोर्ड में उसमें सारे जो है बेसिक फंक्शंस देखने को मिल जाते हैं। बेसिक फंक्शंस इन द सेंस कि भाई तुम्हें इसमें PCI Gen 3 का जो है सपोर्ट, PCI Gen 4 का सपोर्ट तुम्हें इस मदरबोर्ड में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। DDR4 बूस्ट तुम्हें देखने को मिल जाएगा इस मदरबोर्ड में। और जो है इसके प्रोज वगैरह जो है इस मदरबोर्ड में लिखा हुआ है, तो भाई तुम जाके जो है चेकआउट कर सकते हो कि भाई क्या इस मदरबोर्ड में अच्छी चीज़ें और क्या नहीं है, ठीक है। बेसिकली बेसिक सा मदरबोर्ड चाहिए हमें पीसी के लिए, कोई हाई फाई मदरबोर्ड नहीं चाहिए जिसमें हमारा प्रोसेसर जो है वो चल जाए, ठीक है। उसके बाद मैं रैम की तरफ चलूँ तो बेसिकली इस बिल्ड में हम जो रैम लेंगे वो हम 16 GB रैम लेंगे, ठीक है। DDR4 3200 MHz बेसिकली इंटेल 10 इंजन तो है आपको आउट ऑफ द बॉक्स 2400 MHz से चलेगा तुम्हारा CPU, ठीक है। 2400 या 2666, बट हाँ ठीक है ये अच्छी मिल रही थी तो ये ले ली हमने काइंड ऑफ, ठीक है। तो तुम्हारा 5000 की जो है तुम्हारी कुछ रैम वगैरह पड़ जाएगी। स्टोरेज डिवाइसेस के बारे में बात करो तो यार तुम्हें स्टोरेज डिवाइसेस में तो वही देखो हमेशा की तरह 1 TB की तुम्हें सीक्रेट बैराकूडा और 240 GB की SSD। बाकी तुम्हारे ऊपर है तुम्हें कितना स्टोरेज चाहिए, तुम्हें मतलब और क्या नीड है, तुम्हारा जो भी नीड है उसके हिसाब से जो है तुम अपना स्टोरेज बाय कर सकते हो। पावर सप्लाई की तरफ चलूँ तो यार इस बिल्ड को पावर सप्लाई इसको पावर अप करने के लिए डीपकूल की तरफ से आने वाली 450 वॉट की पावर सप्लाई मोर देन एनफ रहेगी, ठीक है। इस पावर सप्लाई को तुम इजीली यूज़ कर सकते हो भाई। और बेसिकली डीपकूल के पावर सप्लाई अभी मैंने यूज़ करना स्टार्ट किया तो यार मुझे काइंड ऑफ काफ़ी से ठीक से लग रहे हैं बेसिकली। और मैं बात करूँ कैबिनेट के बारे में तो यार कैबिनेट जो है तुम इस बिल्ड में कोई भी तुम 3000 वाला कैबिनेट यूज़ कर सकते हो, क्योंकि काइंड ऑफ तुम्हें जो पीसी है वो तुम्हारा 41,000 के अराउंड तुम्हें जो पीसी पड़ेगा तो तुम 2,500 से 3,000 रुपये वाला कैबिनेट यूज़ कर सकते हो। अब द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इसकी ग्राफिक्स कार्ड। अब गाइस बेसिकली ग्राफिक्स कार्ड मैंने चूज़ किया है नया ग्राफिक्स कार्ड, कोई यूज्ड चीज़ नहीं मतलब यूज़ की इस पीसी बिल्ड में। ग्राफिक्स कार्ड हमने यूज़ किया है AMD की तरफ से आने वाला RX 6400, जो कि भाई लेटेस्ट लॉन्च ग्राफिक्स कार्ड है, 4 GB की VRAM के साथ आता है, ठीक है। और बेसिकली जो भी नए फंक्शंस आपको सारे इस ग्राफिक्स कार्ड में देखने को मिल जाते हैं। GDDR6 टाइप का ग्राफिक्स कार्ड आपको ये देखने को मिल जाता है। अब ये कार्ड किनको रिप्लेस कर रहा है, ये कार्ड आपको परफॉर्मेंस दे रहा है GTX 1650 और 1050 Ti से
20-25% फास्टर जो है तुम्हें ये वाला कार्ड परफॉर्मेंस दे रहा है। 1650 सुपर से फास्ट नहीं बोल रहा हूँ मैं तुम्हें फास्ट बोल रहा हूँ 1650 और 1050 Ti से। अब तुम्हें 1650 और 1050 Ti तुम्हें मार्केट में अराउंड तुम्हें देखने को मिल रहा है 20,000, 22,000 या 17,000, 18,000। बट ये वाला कार्ड ऑन द वेबसाइट 16,500 तुम्हें देखने को मिल रहा है। अगर तुम ऑनलाइन मार्केट में जाओगे लाइक नेहरू प्लेस हो गया या फिर लेमिंगटन रोड हो गया, अगर ऐसे मार्केट में तुम जाकर चेकआउट करोगे तो तुम्हें ये कार्ड जो है 13 से 14,000 का मिलेगा। अगर तुम सारा ही ये जितना भी सामान मैंने बताया है 40,000 के पीसी का, अगर ये सारा सामान अगर तुम एक ही शॉप से लोगे तो शॉप वाला जो है तुम ये वाला ग्राफिक्स कार्ड 13 से 14,000 रुपए में आराम से दे देगा, ठीक है, ऑन द MSRP। तो इन द प्राइस पॉइंट ऑफ 13 to 14,000 ये वाला कार्ड जो है बेस्ट कार्ड है, ठीक है। तो बेसिकली यार ये वाला जो है आपका कुछ कोर i3 और 6400 का पीसी बन जाएगा, जिसमें आप आराम से रन कर सकोगे अपने GTA 5 जैसे गेम्स या फिर थोड़े से बड़े बड़े गेम्स 1080p लोअर सेटिंग्स पे 60 फ्रेम्स पे। वेल गाइस यार आपने जो है अपना पूरा पीसी बिल्ड जो है वो भी देख लिया होगा और यार आपको मजा आ गया होगा देख के कि भाई यार क्या पीसी बताया अंडर ₹40,000, यार हमें 40,000 में 1080p गेमिंग देखने को मिल रही है। अब तुम्हारे क्या व्यूज है इस पीसी के बारे में यार मुझे कमेंट करके जरूर बताओ। वेल सो गाइस होप आपको आज का वीडियो पसंद आया, अगर पसंद आया तो लाइक करें, नहीं हो तो आप लोग सब्सक्राइब करें। अगले ऐसी वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।